दोस्तों अगर आपके फ़ोन में कॉल्स आने पर, मैसेज आने पर या फिर अलार्म बजने पर आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, बिल्कुल म्यूट हो चुका है, यहाँ तक कि अगर आप शॉर्ट देख रहे हैं या फिर रील्स देख रहे हैं तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम हो रही है, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फ़ोन का साउंड काफ़ी ज़्यादा स्लो हो चुका है या फिर बिल्कुल म्यूट हो चुका है तो आप ये 3 सेटिंग कर लो, जिसके बाद आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों फोन की साउंड प्रॉब्लम ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। जैसे ही आप फोन की सेटिंग में जाएंगे दोस्तों, आपको स्वाइप करते हुए नीचे आना है और साउंड एंड वाइब्रेशन वाले सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको सबसे पहले यहाँ नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे दोस्तों, आपको एक सेटिंग मिल जाएगी ईयर कस्टमाइज्ड साउंड इफेक्ट, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको ये ईयर कस्टमाइज्ड साउंड इफेक्ट वाली सेटिंग को टर्न ऑन कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने 3 ऑप्शंस आएंगे, तो आपको एबव 16 ईयर ओल्ड पर क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप अंडर 13 ईयर्स ओल्ड पर सेट करके रखते हैं ना, तो आपके ईयरफोन में आपका फोन कम आवाज भेजता है ताकि आपके ईयर पर इफेक्ट ना पहुंचे। लेकिन अगर आप इस थर्ड वाले ऑप्शन को चूज करके रखेंगे ना, तो आपके ईयर में काफी ज्यादा साउंड जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं सेकंड सेटिंग के बारे में। दोस्तों ये सेटिंग आपको यहीं पर मिल जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक सेटिंग दिखाई दे रही होगी, डू नॉट डिस्टर्ब। तो दोस्तों अगर आपके फोन में भी ये सेटिंग ऑन है ना, तो आपके फोन पर जितने भी कॉल्स, मैसेज या फिर जितने भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस आएंगे ना, सब कुछ आपके फोन में म्यूट हो जाएगा। यहाँ तक कि अगर आप शॉर्ट्स देखेंगे या फिर रील्स देख रहे होंगे ना, तो वहाँ पर भी आपका साउंड काम नहीं करेगा। तो दोस्तों अगर आपके फोन में भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले आपको इस सेटिंग को टर्न ऑफ कर देना है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ सबसे लास्ट और थर्ड सेटिंग। दोस्तों आपको यहाँ सर्च आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च करना है मोनो ऑडियो। जैसे ही आप इस सर्च करेंगे दोस्तों, आपको एक सेटिंग दिखाई देगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने मोनो ऑडियो का एक सेटिंग होगा, जिसे आपको टर्न ऑन कर देना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप मोनो ऑडियो को ऑन करके रखोगे ना, तो आपके फोन की साउंड प्रॉब्लम हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और जो भी टेक्निकल इशू होगा ना आपके साउंड में, वो इशू ये सेटिंग खत्म कर देगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने साउंड प्रॉब्लम के बारे में जाना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और साथ ही साथ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।